A very good morning to all of you. And once again, come to our online lectures, Bhalerao Science College, Savner. Online classes for BSc Semester 1. Myself, Mr. C.T. Potode, Assistant Professor, Department of Botany, Bhalerao Science College, Savner. And we are going to discuss the Semester 1. Paper 2. The semester 1, paper 2, having the name Fungi, Plant Pathology, Lichens, Bryophyta, and Mushroom Cultivation. So, this is the name of our paper 2. As we know that each semester having the subject botany having the two papers, paper 1 and paper 2. We are going to discuss the paper 2. Which having the name Fungi, Plant Pathology, Lichens, Bryophyta, and the Mushroom Cultivation. Each paper, it consists of the four units. Out of these four units, unit 1 and unit 4 is allotted to me. Paper 2 ka unit 1 or unit 4 jo hai, main aap logo ko padhane wala hu. Remaining two units will teach by Dr. V.D. Doipode sir. So here we are going to discuss that is the fungi. हम लोग fungi के बारे में discuss कर रहे हैं. The unit 1 of paper 2 consists of the part of fungi. In this fungi, we will going to discuss the general characters of fungi, then classification of fungi, which was given by the specific scientists, that is Alexopoulos and Mims in 1996. Later on, we will going to discuss the economic importance of fungi. After these points, these three points, we will going to discuss the four main genus related to their life history. The life history of Albugo, life history of Leuper, life history of Puccinia, and a life history of Cercospora. In char genus ke baare mein hum log detail mein study karne wale hain. Next to this first unit, the unit 4, which is the part of skill development, and this skill development topic involved one of the interesting topic, that is a mushroom cultivation. The mushroom cultivation, it consists of the introduction related to the nutritional and the medicinal value of edible mushroom. It also involved one contained, that is a poisonous mushroom. हमें इंट्रोडक्शन में सबसे पहले देखना है कि कौन से न्यूट्रिशनल और मेडिसिनल वैल्यू होने वाले या फिर एडिबल मशरूम होते हैं, उसके बाद में कौन से मशरूम पॉइजनस मशरूम होते हैं, उनके बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है. लेटर ऑन वी विल गोइंग टू डिस्कस द एडिबल मशरूम. एडिबल, एडिबल मीन्स वी कैन कंज्यूम दैट मशरूम, हम लोग उनको खा सकते हैं. ठीक है, दे गिविंग सम एग्जाम्पल्स, दैट इज वल्वेरियला, वल्वेसिया, then Pleurotrichinopilatus and Agaricus biosporus. Next to this, we have to discuss the second point, that is the technology of mushroom cultivation. It is related with the infrastructure of mushroom cultivation. It consists of the mushroom unit, that is the thatched house. Then we have to require some tools to perform the mushroom cultivation. It consists of the polythene bags, then some vessels, inoculation hooks, inoculation loops, then low cost stove, sieves, culture racks, water sprayer, tray, and a medium. So this is the basic requirement in case of the tools for the process of mushroom cultivation. Next to this mushroom cultivation, that is the techniques. The techniques involved substrate, that is the raw material we have to require to perform the mushroom cultivation, that is the substrate. Then preparation of medium, we have to prepare one medium on which we can go for the mushroom cultivation. Then spawn, the sterilization, multiplication, bed preparation. This bed preparation required some material like the paddy straw, sugarcane trash, banana leaves. So
In previous lecture, we have started the unit 1, that is a fungi. हम लोगों ने फंजाई के बारे में स्टार्ट कर चुके हैं हम लोग. The general characteristics of fungi, the structure of fungi, economic importance of fungi, then pathogenicity and a brief intro of some fungi. As we know that the fungi are placed in one specific separate kingdom, which is called as the kingdom fungi. Means if you go through the five kingdom system of classification, this is the six kingdom diagrammatic representation. If you go through the five kingdom or six kingdom system of classification, this kingdom system of classification, it gives separate kingdom to the fungi. Then come to the characteristics of fungi. Fungi are non-plants. These are non-photosynthetic eukaryotes. Means we can say that simply the unicellular eukaryotic organism, right? Unicellular eukaryotic multicellular organism. The unicellular or multicellular eukaryotic organism is called as the fungi. उसे हम fungi कहेंगे, ठीक है? Then they are non-photosynthetic, meaning they cannot perform the process of photosynthesis. They are non-motile. Then they are saprobes. What is meant by these saprobes? Saprobes means they are saprophytic in nature. Saprophytic in nature का meaning होता है. They show absorptive mode of nutrition, right? Means they get their nutrition by the process of absorption. Means they live on a dead organism, dead bodies of organism. It may be a plant or it may be an animal. Fungi जो होते हैं वो डेड बॉडीज पे ग्रो होते हैं, प्लांट्स के या फिर एनिमल्स के. उन डेड बॉडीज में जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज होती है, उन न्यूट्रिशनल वैल्यूज को एब्जॉर्ब करके, ठीक है, वो अपना फूड मटेरियल लेते हैं, ठीक है. नाउ हाउ दे गो फॉर द प्रोसेस ऑफ एब्जॉर्प्शन, मींस एब्जॉर्प्शन कैसे करते हैं, ठीक है. सेकंड पॉइंट यहाँ पे दिया था, एब्जॉर्प्टिव हेटेरोट्रॉप्स. And how they go for the absorptive mode of nutrition. As in the earlier lecture, we have discussed the body of fungi, it is made up of mycelium. The body of fungi is made up of mycelium. Now, what is this mycelium? वहीं पे बताना है बैठे बैठे. What is mycelium? What is mycelium? The highly delicate thread-like branch structure. The highly delicate thread-like branch structure, which is a part of body of fungi. The body of fungi, it is made up of highly delicate thread-like branch structure called as mycelium. उसे हम mycelium कहते हैं. ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था इसके पहले के लेक्चर्स में, सो दैट द बॉडी ऑफ फंजाई इज मेड अप ऑफ हाईली डेलिकेट थ्रेड लाइक ब्रांच स्ट्रक्चर कॉल्ड एज माइसेलियम. उसे हम माइसेलियम कहते हैं. द माइसेलियम, द सिंगल फिलामेंट ऑफ दिस माइसेलियम, माइसेलियम का जो सिंगल फिलामेंट होता है, द सिंगल फिलामेंट ऑफ माइसेलियम इज कॉल्ड एज हाइफी. वी कॉल्ड इट एज अ हाइफी, इसे हम हाइफी कहेंगे, ठीक है. सो द सिंगल फिलामेंट ऑफ माइसेलियम इज कॉल्ड एज हाइफी, इसे हम हाइफी कहेंगे. दिस हाइफी, इट मे बी असेप्टेड और असेप्टेड. ये जो हाइफी रहेंगी, इस हाइफी, इट मे बी अ सेप्टेट और असेप्टेट. जैसे कि हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, द बॉडी ऑफ फंजाई इज मेड अप ऑफ द हाईली डेलिकेट थ्रेड लाइक ब्रांच स्ट्रक्चर. हाईली डेलिकेट थ्रेड लाइक ब्रांच स्ट्रक्चर लाइक दिस, ठीक है. यहाँ पे जो दिख रहा है हमें, द बॉडी ऑफ फंजाई इज मेड अप ऑफ हाईली डेलिकेट, यानी बहुत ही नाजुक रहेगा, ठीक है. अगर आप उसको टच भी करोगे तो ब्रेक हो जाएगा, ठीक है.
सो द बॉडी ऑफ फंजाई इज मेड अप ऑफ फंजाई तो सभी ने देखा होगा, ठीक है, ब्रेड पे वगैरह या फिर फूड मटेरियल पे वगैरह आप लोगों ने देखा होगा, कॉटनी अपीयरेंस, कॉटन यानी कपास के धागे जो होते हैं वैसे स्ट्रक्चर वहां पे ग्रो हो जाता है, कॉटनी अपीयरेंस डेवलप हो जाता है, ठीक है. सो द बॉडी ऑफ फंजाई इज मेड अप ऑफ हाईली डेलिकेट थ्रेड लाइक ब्रांच स्ट्रक्चर कॉल्ड एज द माइसिलियम, उसे हम माइसिलियम कहते हैं. इस माइसिलियम में से अगर हम लोग सिंगल फिलामेंट, अगर सिंगल धागा, सिंगल थ्रेड अगर निकालते हैं, दैट सिंगल थ्रेड ऑफ माइसिलियम इज कॉल्ड एज द हाइफी, उसे हम कहते हैं हाइफी. ये जो हाइफी होती है, हाइफी इट मे बी सेप्टेट हाइफी और असेप्टेट हाइफी. हाइफी के दो टाइप होते हैं, इट मे बी अ सेप्टेट और इट मे बी अ असेप्टेट, राइट. सब लोगों ने ध्यान से सुनना है, पॉइंट्स ध्यान से नोट डाउन भी करने हैं अगर आपको कोई डिफिकल्टी जाती है तो, ठीक है. बिकॉज आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ यूनिट वन वी विल टेक वन टेस्ट, हम लोग टेस्ट लेंगे, ठीक है. देयर विल बी अ टेस्ट, एक टेस्ट होती है हमारी, एंड दिस टेस्ट द मार्क्स ऑफ दिस टेस्ट इट इज रिलेटेड टू योर इंटरनल मार्किंग, ठीक है. आपकी जो इंटरनल असेसमेंट की मार्किंग होती है which is for the 10 mark, ठीक है. जैसे कि मैंने आपको पहले फर्स्ट लेक्चर में ही डिस्ट्रीब्यूशन बताया था, आप लोगों का पेपर वन और पेपर टू मिला के टोटल मार्क्स बनते हैं आपके 150, ठीक है. नाउ हाउ दिस 150 मार्क्स आर पेड, दैट इज योर पेपर वन फॉर 50 मार्क, पेपर टू फॉर 50 मार्क्स, 100 मार्क्स, राइट. पेपर वन फॉर 50 मार्क, पेपर टू फॉर 50 मार्क्स, दैट इज 100 मार्क्स. 30 marks for your practical, that is total 130 marks, and remaining 20 marks, it is part of internal assessment. The internal assessment, 10 mark for paper 1 and 10 mark for paper 2, so total 150 marks. So this is the distribution of your paper pattern and your semester 1 for the botany, theek hai. ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन मैंने आपको बताया अभी. तो आपके जो इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स होते हैं 10 मार्क्स फॉर पेपर 2 एंड 10 मार्क्स फॉर पेपर 1, तो ये जो इंटरनल मार्क्स दिए जाते हैं, इट इज ऑन द बेसिस ऑफ योर अटेंडेंस इन द क्लास, इट इज ऑन द बेसिस ऑफ योर क्लास यूनिट टेस्ट, आपकी जो क्लास यूनिट टेस्ट होती है उस पर जो मार्किंग होती है, देन योर बिहेवियर, योर एटीट्यूड टुवर्ड्स द सब्जेक्ट बॉटनी. And if there is arrangement of the one external or short tour, the short tour which was arranged by the Department of Botany every year, ठीक है, Department of Botany एक short tour या फिर excursion tour, study tour arrange करता है, one day tour arrange करता है, ठीक है. तो आप लोगों ने इन सभी में participation अगर किया हो अच्छी तरह से, then you will get the colorful marks in the internal assessment, ठीक है, out of 10. तो 10 में से आप लोगों को अच्छे मार्क्स दिए जाते हैं इंटरनल असेसमेंट के, ठीक है, फॉर द पेपर वन एंड पेपर टू 20 मार्क्स. सो कम टू द पॉइंट दैट फोकस ऑन द पॉइंट दैट वी विल टेक अ टेस्ट आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस यूनिट. दैट्स व्हाई यू शुड हैव टू बी अटेंटिव इन द क्लासरूम दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस द जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फंजाई एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट हाउ दिस फंजाई विल शो द एब्सॉर्प्टिव मोड ऑफ न्यूट्रिशन. सो द बॉडी ऑफ फंजाई telling that body of fungi, it is made up of the highly delicate thread-like branch structure called as the mycelium. जाली जैसा structure बनाते हैं fungi, तो उसे हम mycelium कहते हैं. उस mycelium में अगर single filament अगर हम लेते हैं, उस mycelium में से अगर single filament लेते हैं, single धागा अगर लेते हैं, that single filament is called as a hyphae. This hyphae, it may be a septate or asepted. तो ये जो hyphae होती है, this hyphae is penetrated into that food material or into that organic material. उस organic material में ये hyphae penetrate होती है, ठीक है, penetrate होती है मतलब वो उसमें अंदर तक घुस जाती है, ठीक है. So come to the point that they show absorptive mode of nutrition, means the characteristics of fungi, it shows the absorptive. It is absorptive heterotrophs, ठीक है. जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि they show the absorptive mode of nutrition and they are heterotrophic in nature, ठीक है. Now one thing you should have to keep on your videos. यहाँ पे कोई तो भी Oppo A5S है,
is raising his hand or her hand continuously. Oppo A5S. Who is this Oppo A5S? Raising the hand continuously and disturbing my lecture. Now, who is this Mrunal Jungare? Then DF404B57. It is a system name. Then next one, that is a Monika Vasnik. Who is this Monika Vasnik? Keep on your videos. Apeksha Thakre. Then Mrunal Jungare. Otherwise, I will remove you from the classroom. अगर आप लोग videos on नहीं करोगे तो आपको यहाँ से remove कर दिया जाएगा. So come to the point, that is absorptive heterotrophs. These are the absorptive heterotrophs. Fungi, these are the absorptive heterotrophs. They show the absorptive mode of nutrition and they are heterotrophic in nature. Heterotrophic means they cannot synthesize their food material for own. खुद के लिए वो खुद का खाना नहीं बना सकते क्योंकि उनके पास में photosynthetic pigment नहीं होता है. ठीक है. They digest the food first and then absorb it into their bodies, right? वो उनका फूड डाइजेस्ट करते हैं. ठीक है. यानी जो कोई मटेरियल होता है जिस मटेरियल पे वो ग्रो होते हैं, इट मे बी अ ब्रेड और इट मे बी अ प्लांट बॉडी, इट मे बी अ लीफ और इट मे बी एनी मटेरियल, द डेड ऑर्गेनिक मटेरियल, इस पे ये ग्रो होते हैं, उसको डाइजेस्ट करते हैं पहले, और डाइजेस्ट करने के बाद उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करते हैं. सो दैट इज अ पार्ट ऑफ एब्जॉर्प्टिव हेटेरोट्रॉप्स. दैट्स व्हाई वी कॉल्ड अ फंगी एब्जॉर्प्टिव हेटेरोट्रॉप्स. दे रिलीज द डाइजेस्टिव एंजाइम. फंगी रिलीज द digestive enzymes to break down the organic material or their host. Fungi जो होते हैं कुछ digestive enzyme release करते हैं किस चीज के लिए, to break down the organic material. जिस material पे वो grow होते हैं उस material को break करने के लिए ये कुछ enzymes release करते हैं, या फिर जिस host पे. ठीक है. host means it may be a plant or it may be animal. ठीक है. किसी host पे अगर वो grow होते हैं तो उसको ब्रेक डाउन करने के लिए वो कुछ एंजाइम्स रिलीज करते हैं, एंड दीज एंजाइम्स इट हेल्प्स टू गेट द न्यूट्रिशन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनिक मटेरियल और द होस्ट. दे स्टोर देयर फूड एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन. जैसे कि हम लोगों ने कल डिस्कस किया था कि फंजाई जो होते हैं उनका फूड मटेरियल या फिर फूड एनर्जी जो होती है वो स्टोर करते हैं इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन. मैंने आपको जैसे बताया था दैट प्लांट स्टोर देयर फूड मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ ग्लूकोज. सो सिमिलरली द फंजाई इट स्टोर देयर फूड मटेरियल और फूड एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन. देन द फंजाई आर एक्टिंग एज इम्पोर्टेंट डिकम्पोजर्स. फंजाई जो होते हैं वो इम्पोर्टेंट डिकम्पोजर का काम करते हैं. डिकम्पोजर मीन्स टू ब्रेक डाउन दैट डेड बॉडीज ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स. Why they acting as a decomposer or why they break down that organic material? For the recyclers of nutrients into the environment. So the fungi are acting as a important decomposers and they acting as a recyclers of nutrients into the environment. And environment में मतलब soil में. ठीक है. जैसे किसी plant की dead body है, फिर animal की dead body है, वो पड़े पड़े वहां पे क्या हो जाती है, decompose हो जाती है. डिकम्पोज करने के लिए कौन हेल्प करता है, दिस फंजाई. ठीक है. तो फंजाई आर एक्टिंग एज अ डिकम्पोजर्स. ठीक है. उसको ब्रेक डाउन करने के लिए फंजाई हेल्प करती है. ऐसा नहीं कि सिर्फ फंजाई ही डिकम्पोजर का काम करती है. सम ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर आल्सो एक्टिंग एज अ डिकम्पोजर्स. कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं कि जो डिकम्पोजर का काम करते हैं. ठीक है. और वो क्या करते हैं, दे रिसाइकल, मतलब उस डेड बॉडीज में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उन न्यूट्रिएंट्स को फिर से सॉइल में रिलीज करने का काम, सॉइल में रिलीज करने का काम कौन करते हैं, फंजाई. देन मोस्ट ऑफ द फंजाई आर मल्टी सेलुलर. ठीक है. ये पॉइंट हम लोगों ने सबसे पहले ही डिस्कस किया था. द फंजाई आर यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म. फंजाई जो होते हैं वो यूनिसेलुलर भी होते हैं और मल्टी सेलुलर भी होते हैं, लेकिन ज्यादातर जो फंजाई होती है दी आर मल्टी सेलुलर. मोस्ट ऑफ द फंजाई आर मल्टीसेलुलर. ठीक है. वो मल्टीसेलुलर होती है एक्सेप्ट द यूनिसेलुलर ईस्ट. ठीक है. यानी ईस्ट को अगर छोड़ दिया जाए, ठीक है, ईस्ट को छोड़ के बाकी सभी फंजाई जो होती है, जितनी भी फंजाई होती है, ऑल दिस फंजाई आर मल्टीसेलुलर. वो सभी मल्टीसेलुलर होती है. ठीक है. सो दैट मोस्ट ऑफ द फंजाई दे आर मल्टीसेलुलर
एक्सेप्ट यूनिसेल्यूलर ईस्ट. ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को ईस्ट दिखाई दे रहा है, द ईस्ट इट इज यूनिसेल्यूलर. ठीक है, ईस्ट जो होता है यूनिसेल्यूलर होता है. ठीक है, द ईस्ट इट इज यूनिसेल्यूलर, इट इज यूनिसेल्यूलर इन नेचर एंड रिमेनिंग ऑल ऑफ द फंजाई दे आर मल्टीसेल्यूलर इन नेचर. बाकी सब फंजाई जो होती है वो मल्टीसेल्यूलर होती है. ठीक है, देन दे लैक द टू रूट्स स्टेम और द लीव्स, राइट. ठीक है, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि प्लांट्स जो होते हैं, ठीक है, प्लांट्स जो होते हैं, प्लांट्स में जो अरेंजमेंट होती है, बॉडी इज डिवाइडेड इनटू द रूट स्टेम एंड द लीव्स. इन केस ऑफ प्लांट्स द बॉडी इज डिवाइडेड इनटू द रूट स्टेम एंड द लीव्स, बट इन केस ऑफ द फंजाई द बॉडी इज नॉट डिवाइडेड इनटू द रूट स्टेम एंड द लीव्स. फंजाई के केस में बॉडी रूट स्टेम और लीव्स में डिवाइड नहीं होती है. ठीक है, इट इज सिंपली अ नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर विच इज कॉमनली कॉल्ड एज द माइसीलियम, जैसे कि हम लोगों ने उसे कहा था माइसीलियम. ठीक है, द बॉडी ऑफ फंजाई इट इज मेड अप ऑफ हाईली डेलिकेट थ्रेड लाइक ब्रांच स्ट्रक्चर कॉल्ड एज अ माइसीलियम. सो हियर इज द फोटोग्राफिक इमेज ऑफ यूनिसेल्यूलर ईस्ट. सिंगल सिंगल सेल दिख रही है आप लोगों को यहाँ पे यूनिसेल्यूलर, और यहाँ पे एक बड़ा सा स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, इट इज नथिंग बट अ मशरूम. ये मशरूम है, ठीक है, एंड इट इज अ मल्टीसेल्यूलर मशरूम. ये मल्टीसेल्यूलर मशरूम है. नाउ द फंजाई एज अ डिकम्पोजर, अभी अभी हम लोगों ने पॉइंट देखा कि फंजाई जो होते हैं वो इम्पोर्टेंट डिकम्पोजर का काम करते हैं. ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आपको फ्रूट्स दिखाई दे रहे हैं, एप्पल्स वगैरह. ठीक है, ये अगर आप लोग ज्यादा देर तक रखोगे, मॉइस्चर कंटेंट थोड़े गीले अगर रहेंगे और आप लोग कहीं बाहर चले जाओगे, ठीक है, तो उसपे बहुत सारा फंजाई ग्रो हो जाएगा. यहाँ पे दिख रहा है ब्लैक कलर का आपको, ठीक है, कॉटन या अपीयरेंस, ये व्हाइट कलर का दिख रहा है आपको. देन दिस इज द ब्रेड. ठीक है, ये तो सबके घर में पाया जाता है और आप लोगों ने देखा भी होगा. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेड. ऑन दिस ब्रेड सरफेस ऑफ ब्रेड देर इज अ ग्रोविंग ऑफ द फंजाई. मराठीत त्याला आपण बुरशी म्हणतो, राइट. ठीक है, बुरशी लागली म्हणतो. और हिंदी में मैंने आपको बताया था इट इज कॉमनली कॉल्ड एज फफून. ठीक है, फफून कहा जाता है इसे हिंदी में. ठीक है, देन हियर इज द अनदर मटेरियल्स. हियर इज द मशरूम, देन हियर इज द स्लैब ऑफ योर होम. ठीक है, ये घर का ऊपर का स्लैब है. ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर पानी टपकता हो आपके घर में या फिर स्लैब वगैरह लीक हो, ठीक है, और कुछ दिनों के लिए आप लोगों ने ऐसे ही रख दिया उसको, बाहर चले गए हो, सो द लॉट्स ऑफ फंजाई विल ग्रो ऑन दिस स्लैब. दिस इज द पार्ट ऑफ स्टेम ऑफ द पर्टिकुलर प्लांट एंड ऑन दिस स्टेम देयर इज अ ग्रोइंग ऑफ द मशरूम एंड एज पर माय ओपिनियन इट इज अ पॉइजनस मशरूम. ठीक है, ये पॉइजनस मशरूम होगा. नाउ कम टू द नेक्स्ट पॉइंट, द सेल वॉल आर मेड अप ऑफ काइटिन, राइट. It is not a chitin. The cell wall of fungi, fungi की जो cell wall होती है, it is made up of chitin. ठीक है. If you go through the comparative manner, अगर हम comparative manner में जाते हैं, तो देखा जाए वहाँ पे plant की जो cell wall होती है, it is made up of cellulose, right? Plant की जो cell wall होती है, वो cellulose से बनी हुई रहती है. But in case of the fungi, फंजाई की जो सेल वॉल होती है, इट इज मेड अप ऑफ काइटिन. काइटिन इट इज अ केमिकल कंपाउंड विच इज नथिंग बट द कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड. ठीक है, काइटिन जो है ये कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड है. ठीक है, एज लाइक द स्टार्च एंड एज लाइक द सेल्यूलोज, राइट. ठीक है, सो द प्लांट्स में जो सेल वॉल बनी रहती है, द सेल वॉल ऑफ प्लांट इट इज मेड अप ऑफ सेल्यूलोज. प्लांट की जो सेल वॉल होती है वो कैसे बनी रहती है, सेलुलोज से बनी हुई रहती है. ठीक है, बट द सेल वॉल ऑफ फंजाई इट इज मेड अप ऑफ काइटिन एंड दिस काइटिन इट इज कॉमनली कॉल्ड एज कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड. देन बॉडी इज कॉल्ड एज थैलस. ठीक है, थैलॉइड इन स्ट्रक्चर. बॉडी जो होती है फंजाई की, इट इज थैलॉइड इन नेचर. देन इट ग्रोज एज अ माइक्रोस्कोपिक ट्यूब्स और द फिलामेंट्स कॉल्ड एज अ हाइफी, राइट. माइक्रोस्कोपिक ट्यूब्स के फॉर्म में या फिर हाइफी के फॉर्म में, फिलामेंट्स के फॉर्म में ये ग्रो होते हैं. सो द फंजाई ग्रो एज अ माइक्रोस्कोपिक ट्यूब्स
in the form of microscopic tubes or the filaments called as the hyphae. So these are the microscopic tubes, tube-like structure, क्योंकि अंदर से एकदम यहाँ पे होल रहेंगे, ठीक है. It is hollow in nature, ठीक है. That's why we use the microscopic tubes or the filaments called as a hyphae. So this is the structure, thalloid structure of the mushroom, and this is the mycelium. This mycelium which consists of the mini hyphae. Then some fungi are internal or external parasites. कुछ फंजाई जो होती है वो इंटरनली प्रेजेंट रहती है. इट मे बी प्रेजेंट फ्रॉम इंटरनल साइट ऑफ द पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म और द पर्टिकुलर मटेरियल. किसी मटेरियल में इंटरनल साइट से प्रेजेंट रहने वाली कुछ फंजाई होती है. एंड सम ऑफ द फंजाई दे आर द एक्सटर्नल पैरासाइट्स. यूज वन वर्ड, यहाँ पे उन्होंने एक वर्ड यूज किया है, दैट इज द पैरासाइट्स. नॉट इज दिस पैरासाइट्स. पैरासाइट्स क्या होते हैं? द ऑर्गेनिज्म which depend upon another organism, ठीक है. ये ऐसे organism होते हैं कि जो दूसरे organism पे depend रहते हैं for getting their food material, ठीक है, right? उन्हें हम parasites कहेंगे. साथ ही में these parasites, यानी हम parasites किसे कहते हैं? ऐसा नहीं कि जो organism दूसरे organism पे depend होते हैं तो उन्हें हम parasites कहते हैं. तो उस हिसाब से तो हम भी parasites ही हो गए, ठीक है, क्योंकि हम लोग अपने parents पे depend है, right? We are depend on our parents, ठीक है, parents पे ही depend है हम लोग. तो हम लोग parasite हो गए क्या? नहीं. Because the difference in between us and these parasites they cause infection, infection to that particular host organism. जिस organism पे ये organism depend होते हैं वहां पे ये infection create करते हैं, ठीक है. So the fungi are internal or external parasites. फंजाई जो होते हैं वो इंटरनली भी प्रेजेंट रहते हैं और एक्सटर्नली भी प्रेजेंट रहते हैं और वो पैरासाइट का काम करते हैं, ठीक है. नेक्स्ट टाइम पैरासिटिक मोड या फिर पैरासिटिक कंडीशन से रिलेटेड एक आप लोगों को वीडियो रिप्रेजेंटेशन दिखाऊंगा, विच इज रिलेटेड टू अवर वन ऑफ द जीनस ऑफ फंजाई. हम लोग चार जीनस के बारे में पढ़ने वाले हैं, दैट इज द पक्सिनिया, सर्कोस्पोरा, म्यूकर, ठीक है, इनके बारे में पढ़ने वाले हैं, और अल्ब्यूगो. तो ये जो चार जीनस के बारे में पढ़ने वाले हैं उससे रिलेटेड एक वीडियो है मेरे पास, वीडियो रिप्रेजेंटेशन. सो विच इज एक्टिंग एज अगेन पैरासाइट. तो पैरासाइट का काम करते हैं. तो कैसे पैरासाइट होते हैं, यानी इंटरनली कैसे होते हैं और एक्सटर्नली कैसे होते हैं, छोटा सा वीडियो रिप्रेजेंटेशन देखेंगे हम लोग वहां पे. सो द फंजाई आर इंटरनल और एक्सटर्नल पैरासाइट्स. अ फ्यू फंजाई एक्ट्स लाइक प्रीडेटर्स. कुछ फंजाई जो होते हैं वो प्रीडेटर्स का काम करते हैं, ठीक है. प्रीडेटर मतलब दे कंज्यूम अनदर ऑर्गेनिजम्स, राइट, एंड कैप्चर प्रे लाइक राउंडवर्म्स, ठीक है. वो प्रे को कैप्चर करते हैं एज लाइक राउंडवर्म्स, ठीक है. सो द फंजाई एक्ट लाइक अ प्रीडेटर. फंजाई जो होते हैं प्रीडेटर का काम करते हैं. प्रे एंड प्रीडेटर के बारे में सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है. यू हैव हर्ड अबाउट दिस प्रे एंड प्रीडेटर. जब भी हम लोग प्रे एंड प्रीडेटर कहते हैं तो हमारे आंखों के सामने एक ही इमेज आती है, दैट इज अ टाइगर एंड अ डियर, ठीक है. सो द प्रे एंड प्रीडेटर कंडीशन मींस द फंजाई एक्ट्स एज अ प्रीडेटर. फंजाई यहाँ पे प्रीडेटर का काम करते हैं टू कैप्चर द प्रे. कौन सा प्रे कैप्चर करते हैं? दैट इज अ राउंड वर्म्स, ठीक है. जो राउंड वर्म्स होते हैं उन राउंड वर्म्स को कैप्चर करने का काम ये फंजाई करते हैं. दैट्स व्हाई द फंजाई आर एक्टिंग एज अ प्रीडेटर्स. Then predaceous fungi feeding on a nematode, that is a roundworm. यहाँ पे उन्होंने diagrammatic representation दिखाया है, microscopic diagrammatic representation दिखाया है, ठीक है. So this is a fungi, ठीक है, ये fungi है, ठीक है. यहाँ पे जो दिखाई दे रही है आप लोगों को fungi. This fungi grows near to that this nematode. ये nematode है, that is a roundworm, ठीक है. ये roundworm जो है, इस roundworm को इसने cover किया है, ठीक है. And it tried to consume that roundworm. That's why the fungi are acting as the predators around the roundworms. Then some are edible. Some of the fungi are edible. कुछ फंजाई जो होती है वो edible होती है. Edible मतलब we can consume. कुछ फंजाई को हम लोग खा सकते हैं. While the others are poisonous. ठीक है. So some of the fungi are edible in nature.
कुछ फंजाय जो होती है वो एडिबल इन नेचर होती है, ठीक है. फंजाय बेसिकली इट इज नथिंग बट द मशरूम, ठीक है. जैसे कि हम लोगों ने देखा है मशरूम जो होते हैं वो मशरूम को हम लोग खा सकते हैं, ठीक है. एंड इस मशरूम इट इज नथिंग बट द फंजाय. सो सम ऑफ द फंजाय आर एडिबल, कुछ फंजाय जो होती है वो एडिबल होती है, उनको हम खा सकते हैं. वाइल द अदर्स आर पॉइजनस, ठीक है. तो यहाँ पे उन्होंने दो फोटोग्राफिक इमेज दी है, द एडिबल फंजाय दैट इज अ मशरूम, ठीक है. मशरूम दिखाई है बहुत सारे, तो एडिबल मशरूम है, इनको हम खा सकते हैं, ठीक है. एंड ऑल्सो देर आर सम क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट लेक्चर, कुछ क्वेश्चंस भी रहेंगे, ठीक है. कुछ लोग यहाँ पे अटेंटिव नहीं दिख रहे हैं, वो एकदम जस्ट जैसे टाइम पास किया जाता है घर में बैठ के वैसे टाइम पास कर रहे हैं क्लासरूम में, ठीक है. सो इट विल बी नोटेड दैट, ये नोटेड किया जाएगा और आपके इंटरनल असेसमेंट के समय में ध्यान में रखा जाएगा, ठीक है. सो एडिबल मशरूम दैट इज मशरूम वी कैन कंज्यूम दैट, इन मशरूम को हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं, हमको खा सकते हैं इनको, ठीक है. एंड हियर इज द इमेज ऑफ द पॉइजनस मशरूम, ये सभी पॉइजनस मशरूम है, ठीक है. वन थिंग रिलेटेड टू दिस पॉइजनस मशरूम, दे आर अट्रैक्टिव. जो पॉइजनस मशरूम होते हैं बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं. और एडिबल मशरूम का आप लोगों को एग्जाम्पल बताता हूँ, दैट इज दिस वन इज अ व्हाइट बटन मशरूम, ठीक है. आप लोगों ने देखा भी होगा बारिश के सीजन में, अभी ये मिलता है मार्केट में, जिसे लोकल नेम दिया जाता है, ठीक है. व्हाइट बटन मशरूम को लोकल नेम दिया जाता है, उसको आप लोग मराठी में कहते हो टेकोडे, ठीक है. टेकोडे मंदर तला, राइट. कभी देखा होगा आप लोगों ने, ये टेकोडे जो है ये मिलते हैं मार्केट में बारिश के सीजन में मिलते हैं मेनली, ठीक है. एंड दिस व्हाइट बटन मशरूम which is commonly called as in the local name, ठीक है. उसका local name है मराठी में, उसे टेकोड़े कहा जाता है. ये market में मिलते हैं, ठीक है. बारिश के season में ही मिलते हैं, बाकी season में नहीं मिलते. बाकी अगर आपको mushroom खरीदने हैं, you can buy from that bakeries, ठीक है. bakery से आप लोग इसको खरीद सकते हो. It is very costly, ये costly होते हैं. So the mushroom are divided into two categories, that is edible mushroom and a poisonous mushroom. Then the next topic, that is a part of related to the reproduction of the fungi. The fungi follow the sexual as well as asexual reproduction, right? So the next part of the fungi, that is a part of reproduction, we will discuss in the next lecture. Now you have to go in your chat box. Sab log apne apne chat box mein jayenge and write down your name and one word that is present. Go to your chat box and write down there your name and one word that is present. It is a part of your attendance. और आप लोगों के फ्रेंड्स को भी बताइए, आप लोग जो एडमिशन ले चुके हैं, इट मे बी अ ग्रांट और इट मे बी अ नॉन ग्रांट. ग्रांट में हो या फिर नॉन ग्रांट में हो, उन लोगों को जल्दी से जल्दी क्लास ज्वाइन करने के लिए बताओ. अगर आपके कांटेक्ट में अगर कोई है, भालेराव साइंस कॉलेज सीबीजेड ग्रुप वाले अगर कोई है, ग्रांट और नॉन ग्रांट डजंट मैटर, ठीक है. ऐसा कुछ नहीं होता कि ग्रांट या फिर नॉन ग्रांट, या पे सभी सेम ही टीचर्स रहेंगे आपको सभी टॉपिक्स पढ़ाने के लिए और प्रैक्टिकल्स भी आप लोगों के सेम ही होंगे. आई थिंक ऑल ऑफ यू हैव डन योर प्रेजेंटिंग. सब लोगों ने प्रेजेंट लिख दिया है यहाँ पे. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आज के लिए बस इतना ही टॉपिक पढ़ेंगे. आज हम लोगों ने फंजाय के जनरल करेक्टरिस्टिक्स पढ़े हैं, ठीक है. बाकी का टॉपिक जो है हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे. आई थिंक नेक्स्ट लेक्चर कल ही है हमारा, देखते हैं. अगर सर ने बोला मुझे, क्योंकि सर का लेक्चर मैंने लिया था कल का, ठीक है, रोहिपुरी सर का, तो अगर सर कहते हैं तो सर लेंगे या फिर मैं लूंगा. वैसी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को ग्रुप पे प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ठीक है. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. आज के लिए बस इतना ही. बाकी का टॉपिक हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे. तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ. सब लोगों को बाय.